एक American Poetist थी Maya Angelou, उन्होंने एक Poem लिखी थी Caged Birds, Caged Birds का मतलब होता है पिंजरे में कैद पक्षी, एक पक्षी तो वो होता है जो आजाद आस्मान में उड़ता है और एक होता है पिंजरे में कैद पक्षी, हम लोग शुरू करते हैं Poem, A free bird leaps on the back of the wind एक आजाद पक्षी, a free bird leaps चलांगे लगाता है चलांगे लगाता है हवा में, on the back of the winds मतलब खुली हवा में कलाबाजियां करता है एक आजाद पक्षी And floats downstairs till the current ends और तब तक वो float करता है जब तक तिल the current ends का मतलब है जब तक उसे कोई परिशानी नहीं आ जाती तब तक आराम से वो हवा में उड़ता है, float करता है And dips his wings और अपने पंखो को जुकाता है, dips his wings का मतलब जुकाता है in the orange sun rays औरेंज कलर की sun beams जो आती है न सूर्य की किरने हैं उनके बीच में And dares to claim the sky और उसमें इतनी हिम्मत होती है, इतना dare होता है कि वो पूरे sky पर, पूरे आस्मान पर अपना claim कर सके कि ये आस्मान मेरा है लोगों की बात की जारी है दोस्तों, Maya Angelou एक black writer थी, इसलिए वो अब caged bird की बात करेगी, एक पिंजरे में बंद पक्षी, जो कि black लोग है, white लोग तो जहां चाहे वहाँ, जो चाहे वो कर सकते हैं, वो आगे बोलती है but a bird, लेकिन एक ऐसा पक्षी that stalks, जो गुसे में down and narrow cage अपने narrow से, narrow का मतलब होता है, छोटे से पिंजरे के अंदर, cage के अंदर, वो यहां वहां घूम रहा है, गुसे में, एक पक्षी आस्मान में होता है, जो आजादी से ओड़ रहा है, लेकिन एक पक्षी ऐसा भी होता है, पिंजरे में कैद करके रखा हुआ है, और वो गुस अपने पिंजरे में, यहां भाह bırak गूम रहा है, can seldom see through his就 वहां गूम रहा है, इस लाइन का मतलब यह है, कि वो पक्षी अपने गुसे की सलाखों के बाहर देखने सकता, गुसे की सलाखों के बेर्ड नहीं देख सकता, यहां पे seldom का मतलब हैं, शायद ही कभी, can seldom का मतलब, श और उसके पैरों को बांद के रखा गया आएगी ताकि वो उड़ना जाए तो उसके पास करने को कुछ है नहीं तो वो अपना गला खोलता है गाने के लिए यानि उसके साथ गलत किया जा रहा है एक पक्षी को आस्मान में उड़ने की आजादी है और उसको पिंजरे में कैद रहना पड़ रहा है उसी के जैसे पक्षी है वो भी तो वो गा कर चिला कर लोगों को बताना चाहता है कि उसके साथ गलत हो रहा है वो पक्षी क्या गाता है दा केज बर्ट सिंग्स वो पिंजने में कैज पक्षी गाता है विद अ फियर्फुल ट्रिल ऐसी चीजों के बारे में जिन से उसे डर लगता है और तेंक्स अन्नून लेकिन उन चीजों के बारे में वो जानता भी नहीं है यहाँ पे black लोग जो कविताय लिखते हैं उनकी बात की जा रही है कि वो लोग अपनी poems लिखते हैं poems लिखते वक्त वो डरते भी हैं और ऐसी चीजों के बारे में लिखते हैं जिनके बारे में वो जानते तक नहीं है बट long for still बले उन चीजों से उन्हें डर लगता है लेकिन वो उन्हें पाना चाता है बट long for still का मतलब है वो उन चीजों को पाना चाता है यानि वो अपनी आजादी पाना चाता है उस हवा में उड़ते हुए पक्षी की तरह वो भी आजाद घूमना चाता है वो इतनी जोर से गाना गाता है His tune is heard on the distant hill कि दूर पहाड तक उसकी आवाज सुनाई पड़ती है For the case bird sings for freedom वो पक्षी अपनी आजादी के लिए गाता है कि मुझे भी आजाद होना है उस पक्षी के तरह हवा में उड़ना है वहीं वो दूसरा पक्षी जो हवा में आजाद उड़ता है The free bird thinks of another breeze वो एक और हवा के बारे में सूसता है The free bird thinks of another breeze का मतलब वो एक और हवा के बारे में सूसता है कि ये हवा जब खत्म हो जाएगी तो एक और हवा आएगी जिसमें मैं कलाबाजिया मारूँगा वो पक्षी सोसता है कि trade winds trade winds उनको बोला जाता है जो पूरव से पच्चिम की तरफ हवाएं बहती है इस से वैस्प की तरफ तो उन हवाओं को trade winds बोला जाता है sought through the sighing trees वो इस तरह से बहती है कि पेडों से होकर गुजरती है पेड साई मतलब ऐसा लगता है जैसे पेड आहे भर रहे हो और वो पक्षी सोसता है and the fat worms वो मोटे कीडे waiting on a dawn bright lawn जो एक बड़े से lawn में bright color के सुबह के वक्त बैठे होंगे इंतजार कर रहे होंगे सुबह होने का चीस होसता है कि मैं जाकर उन कीडों को खाऊंगा and he names the sky his own और वो पूरे आसमान को अपना नाम देता है कहता है कि आसमान मेरा है क्योंकि वो आजाद है इसलिए वो ऐसी बाते करता है but the caged bird stands on the grave of dreams लेकिन वो पिंजरे में कैद पक्षी अपने सपनों की कबर पर खड़ा हुआ है ग्रीव का मतलब कबर stands का मतलब खड़ा हुआ है वो खुद तो आजाद नहीं हो पाएगा वो कहते हैं कि his shadow shouts on nightmare scream और रात के वक्त सपना आता है उसे और वो चिलाता है his wings are clipped उसके punk card दिये गए है his feet are tired और उसके पैरों को बान दिया गया है he opens his throat to sing और वो अपना गला खोलता है गाने के लिए यहाँ पर वो ही line फिट से repeat करती है यहाँ पर part is the caged bird sings वो पिंजरे में कैद बक्षी गाता है with the fearful trill वो डर भी राय गाते वक्त of things unknown जिन चीजों को वो जानता नहीं है but long for still लेकिन वो अपनी आजादी चाता है and his tune is heard on the distant hill और उसकी आवाज बहुत दूर तक पहाड़ों तक सुनाई देती है for the caged bird sings for freedom वो caged bird आजादी के गीद गाता है यही पर ये poem खतम होती है यहाँ पर caged bird जो है वो black logo कहा गया है और जो free bird है जो आसमान में आजाद गूम रहा है वो white logo कहा गया है तो वो caged bird जो है यानि black logo वो भी आजाद होना चाते है वो भी अपनी जिन्दगी जीना चाते है उमीद करता हूँ ये poem आपको समझ में आये दोस्तों आज की इस video बस इतना ही